सर्दियों का मौसम चल रहा है और अक्सर सर्दियों में लोगों को सर्दी खांसी हो जाती है, तो खांसी को आप घर पर ही किस तरीके से ठीक कर सकते हैं जिसमें कि आपको कोई भी दवा लेने की जरूरत नहीं पड़े। नंबर 1, अदरक। पानी में 3 चम्मच बारीक कटा अदरक और 1 चम्मच सूखा पुदीना डालकर उबालें। ठंडा होने के बाद उसमें शहद मिलाएं। अब इस मिश्रण को रोज 1 चम्मच करके पिलाएं। इससे सर्दी खांसी ठीक हो जाएगी। नंबर 2, काली मिर्च। 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर और 2 चम्मच शहद मिलाएं। रोज 1 से 2 बार इस चाय को पिएं। इससे भी आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि वो लोग इस चीज को जरूर फॉलो करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।